हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॉइस किचन। आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी सा और हेल्दी सा सूप जो कि है विंटर स्पेशल। देखिए ये कितना बढ़िया लग रहा है। तो आज हम बनाएंगे विंटर स्पेशल जिंजर और गार्लिक का सूप। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है 1 इंच अदरक का टुकड़ा और इसको मैं इस तरीके से रफली चॉप कर लूँगी। और ये जो सूप है बहुत ही हेल्दी होता है। हफ्ते में 2 बार आप पी लीजिए, बिल्कुल भी खांसी जुकाम जो है आपके नज़दीक नहीं आएगा। इस सूप को ज़रूर इस विंटर में ट्राई करिएगा। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सा लगता है और हेल्दी तो होता ही है, क्योंकि आप सबको पता ही है हम सर्दियों में लहसुन और जिंजर का कितना यूज़ करते हैं और अच्छा भी होता है खाना। और यहाँ पे मैंने देखिए अदरक काट दिया है और यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ लहसुन की कुछ कलियाँ, मतलब 20 से 25 लहसुन की कलियां डाल रही हूँ और इसको मैं चॉप कर लूँगी चॉपर में। आप चाहें तो इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने चॉप कर लिया है इसको, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इसे मैंने दरदरा सा ही रखा है, बिल्कुल इसका हमें पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का क्रंच इसमें चाहिए हमें। और यहाँ मैंने चढ़ा दिया है पैन, इसके अंदर डाल दिया है 1 से 1.5 चम्मच देसी घी और जो हमने अदरक और लहसुन को चॉप करके रखा था वो इसके अंदर डाल देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसे कुक करेंगे जब तक कि ये हल्का सा सुनहरा कलर का नहीं हो जाता। और ये जो सूप है यकीन मानिए गाइस, पीने में इतना टेस्टी लगता है और सर्दी खांसी तो बिल्कुल भी आपको नहीं होगा अगर आप हफ्ते में इसको 2 बार बना के पी लेंगे तो। और बच्चे भी बड़े शौक से इसको पीना पसंद करेंगे, उन्हें ये पता भी नहीं चलेगा कि ये आपने अदरक और लहसुन का सूप बनाया है। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इसको भून लिया है और इसका कलर भी चेंज होना स्टार्ट हो गया है। तो ये देखिए हमारा जो अदरक और लहसुन है ऑलमोस्ट गोल्डन ब्राउन हो गया है, नीचे ये चिपकने लगा है हमारे पैन पे। तो बस यही निशानी होती है हमारे अदरक लहसुन की फ्राई होने की कि ये चिपकने लग जाता है और बहुत अच्छी सी इसमें खुशबू आने लगती है। तो यहाँ पे मैं अब 2 से 3 कप पानी डाल रही हूँ, क्योंकि मैं 2 से 3 कप सूप बना रही हूँ। उसके लिए मैं यहाँ पे 3 कप पानी डाल दूँगी, क्योंकि थोड़ा सा ये कड़ेगा भी, इसको हम बॉईल करेंगे तो उसमें भी ये जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पानी डाल दिया है और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही डाल देंगे सॉल्ट। सॉल्ट हम इसके अंदर ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि अगर हम सॉल्ट ज़्यादा डालेंगे तो फिर सॉल्ट का ही टेस्ट आएगा। और साथ ही डाल दिया है हल्दी पाउडर और इसके साथ साथ हम इसके अंदर डाल देंगे ब्लैक पेपर। लाल मिर्च का यूज़ इसमें नहीं करेंगे हम, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और बस अच्छे से मिक्स करके इसको एक बॉयल आने देंगे। और जैसे ही इसके अंदर बॉयल आता है हम इसे ढककर 15 से 20 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक होने देंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो लहसुन है वो भी सॉफ्ट हो जाएगा और अदरक भी, और ये जो हमारा पानी हमने इसके अंदर एक्स्ट्रा डाला था वो भी एब्जॉर्ब हो जाएगा और सूप जो है हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो बॉयल आ गया है और मैंने ढक दिया है इसे। 15 से 20 मिनट के बाद देखिए सूप हमारा ऑलमोस्ट बनके तैयार है। अब बस इसके अंदर हम एक इंग्रेडिएंट और डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी लगता है और जो सूप है हमारा थोड़ा गाढ़ा भी हो जाता है। तो ये जो बूंदी होती है ना जिससे हम रायता बनाते हैं, वो इसके अंदर हम थोड़ी सी डाल देंगे और बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही डाल देंगे हरा धनिया और बस इसे भी मिक्स कर लेंगे और एक बॉयल आने देंगे। जैसे बॉयल आता है गैस का फ्लेम हम कर देंगे बंद। तो देखिए इसके अंदर अच्छा बॉयल आ गया है, अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। और इसके अंदर अब हम डालेंगे थोड़ा सा दूध, मतलब आधा कटोरी से भी थोड़ा कम दूध इसके अंदर हम डालेंगे। इससे जो हमारा सूप है थोड़ा सा क्रीमी हो जाएगा और टेस्ट में भी अच्छा लगता है। तो बस गैस का फ्लेम बंद करने के बाद आप दूध इसके अंदर डालिए और बस सर्व करिए हॉट हॉट। रेडी है हमारा जिंजर और गार्लिक का वेरी डिलीशियस और हेल्दी सूप। इस विंटर ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं ऐसी ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, अपनों के साथ रहिए और मेरी वीडियोस को
इंजॉय करते रहिए। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।